ओम भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। उस प्राण स्वरूप दुखनाशक सुख स्वरूप श्रेष्ठ तेजस्वी पापनाशक देव स्वरूप परमात्मा को हम अपनी अंतरात्मा में धारण करें। वह परमात्मा हमारी बुद्धि को सतमार्ग की ओर प्रेरित करे। भाई बहनों, जय श्री राम, जय गुरुदेव, जय मां आदिशक्ति। आप सभी आत्मीय परिवारजनों की साधना से संबंधित जिज्ञासाओं का समाधान करते हुए मैं आज भाई आदित्य जी की एक अत्यंत महत्वपूर्ण जिज्ञासा को सम्मिलित कर रहा हूँ। लिख रहे हैं, मैं जब ध्यान में बैठता हूँ तब आज्ञा चक्र के पास स्पंदन होता है और माथे के ऊपर बालों में कुछ हलचल होती है, पर बीच में खांसी आ जाती है। क्या करें? क्या मेरी कुंडलिनी मूव हो रही है या नहीं? भाई आदित्य जी, आप जब ध्यान में बैठते हैं तो आज्ञा चक्र के पास स्पंदन होता है और माथे के ऊपर बालों में कुछ हलचल होती है। स्पष्ट रूप से ये संकेत यह दिखा रहे हैं कि आपका ध्यान टिकने लगा है और उसके परिणाम स्वरूप आपको एकाग्रता जो प्राप्त हो रही है, आपकी प्राण शक्ति प्रभावित हो रही है, आपकी कुंडलिनी शक्ति प्रभावित हो रही है, उसमें कंपन एवं ऊर्जा का संचार होने लगा है। साथ में आप लिख रहे हैं बालों में कुछ हलचल होती है। आपको ऐसा लगता है कि बालों में हलचल हो रही है, पर आगे बीच में खांसी आ जाती है। खांसी इसलिए आती है कि आपने उस विज्ञान को अभी अच्छी तरह से नहीं समझा, जो ध्यान के पथ पर आगे बढ़ने पर हमें बाधाओं से बचाता है, हमें समस्याओं से बचाता है। आप नाड़ी शोधन अनुलोम विलोम प्राणायाम, कपाल भाती प्राणायाम एवं भ्रामरी प्राणायाम, मात्र इन 3 प्राणायामों का यदि अभ्यास कर लेते हैं तो आपको जो खांसी आ रही है, यह खांसी नहीं आएगी। आप सहजता से ध्यान के पथ पर, आदि शक्ति के पथ पर, ज्ञान के पथ पर आगे बढ़ पाएंगे। इसलिए जो खांसी आ रही है वो इसलिए है कि प्राण का प्रवाह सही नहीं है। सुषुम्ना नाड़ी में प्राण का प्रवाह कैसे करें, इस वीडियो को देख लीजिए और विधि को समझ लीजिए, प्रयोग कीजिए। सहजता से आप आगे बढ़ पाएंगे, ध्यान कर पाएंगे। जय गुरुदेव, जय मां आदिशक्ति।